अल्लाह के बनाए यह पक्षी इतने खतरनाक और निर्दयी होते हैं कि इन्हें देखकर शेर भी शर्मा जाए। नंबर 1, लॉगरहेड श्राइक। यह पक्षी दिखने में शांत और मासूम लगता है, लेकिन इसके काम किसी दरिंदे से कम नहीं। ये छोटे छोटे जानवरों को पकड़ता है और उन्हें कांटों या तारों पर टांग देता है। कई बार शिकार जिंदा होता है और तड़पता रहता है। नंबर 2, पेलिकन। यह पक्षी ऐसा लगता है जैसे शांति का प्रतीक हो, लेकिन असल में यह किसी राक्षस से कम नहीं। यह सिर्फ मछलियां ही नहीं खाता, बल्कि अपने ही जैसे पेलिकन के बच्चों को पकड़कर अपने मुंह की थैली में फंसा देता है और उन्हें जिंदा ही निगल जाता है। नंबर 3, सीगल्स मासूम पक्षियों की तरह समुद्र किनारे घूमते रहते हैं, लेकिन असलियत में ये पूरे गैंगस्टर होते हैं। झुंड बनाकर दूसरों के घोंसलों पर हमला करके अंडे और बच्चों को खा जाते हैं। कई बार यह शिकार को पानी में डुबोकर मारते हैं और फिर आराम से नोच नोच कर खाते हैं। बेशक अल्लाह हर